दोस्तों इस जादुई दीवार के अंदर कोई भी आदमी जाता है तो उसे कुछ ना कुछ जरूर मिलता है। और ये सब देखिए जादुई दीवार के सामने लोगों की लाइन लग जाती है और तभी इसमें से पहला आदमी लाल पानी लेकर इस जादुई दीवार के अंदर जाता है तो इसे इसके अंदर से बहुत सारे स्मार्ट मोबाइल मिलते हैं, जिसे देख के आदमी खुश हो जाता है और खुशी खुशी सभी मोबाइल को लेकर अपने घर चला जाता है। और उसके बाद ये दूसरा आदमी भी जादुई पानी लेकर इस जादुई दीवार के अंदर जाता है तो इसे भी इसके अंदर से बहुत सारे पैसे मिलते हैं और इन पैसों को देख के आदमी खुश होकर यहाँ से चला जाता है। और आखिर में इस मोटे आदमी की बारी आती है और तभी ये मोटा आदमी अपने आईफोन को लेकर इस जादुई दीवार के अंदर चला जाता है। आगे क्या हुआ है जानने से पहले वही लोग इस वीडियो को लाइक करें जो अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं। आखिर में जैसे ये मोटा आदमी जादुई दीवार से बाहर निकलता है तो इसका हाल कुछ ऐसा होता है जिसे देख के मोटा आदमी हैरान हो जाता है।